लड़कियां हर क्षेत्र में नाम रोशन कर रही है। पीवी सिंधु, साक्षी मलिक और दीपा कर्माकर के शानदार प्रदर्शन ने भारतीयों का सीना गर्व से कई इंच फुला दिया। लड़कियों को लेकर समाज का जो नज़रिया है उस पर प्रसून जोशी जी की ये कविता हमें झकझोर कर रख देती है। शर्म आ रही है ना, शर्म आ रही है ना उस समाज को जिसने उसके जन्म का खुल के जश्न नहीं मनाया। शर्म आ रही है ना उस पिता को उसके होने पर जिसने एक दिया कम जलाया। शर्म आ रही है ना, शर्म आ रही है ना उन रस्मों को, उन रिवाजों को, उन बेरियों को, उन दरवाजों को। शर्म आ रही है ना, शर्म आ रही है ना उन बुजुर्गों को जिन्होंने उसके अस्तित्व को सिर्फ अंधेरों से जोड़ा। शर्म आ रही है ना, शर्म आ रही है ना उन दुपट्टों को, उन लिबासों को जिन्होंने उसे अंदर से तोड़ा। शर्म आ रही है ना, शर्म आ रही है ना स्कूलों को, दफ्तरों को, रास्तों को, मंजिलों को। शर्म आ रही है ना, शर्म आ रही है ना उन शब्दों को, उन गीतों को जिन्होंने उसे कभी शरीर से ज्यादा नहीं समझा। शर्म आ रही है ना, शर्म आ रही है ना राजनीति को, धर्म को, जहां पर बार बार अपमानित हुए उसके स्वप्नों को। शर्म आ रही है ना, शर्म आ रही है ना खबरों को, मिसालों को, दीवारों को, भालों को। शर्म आ रही है ना, शर्म आनी चाहिए हर ऐसे विचारों को जिसने पंख काटे थे उसके। शर्म आनी चाहिए ऐसे हर ख्यालों को जिसने उसे रोका था। आसमान की तरफ देखने से शर्म आनी चाहिए शायद हम सबको, क्योंकि जब मुट्ठी में सूरज लिए नन्ही सी बिटिया सामने खड़ी थी तब हम उसकी उंगलियों से छलकती रोशनी नहीं उसका लड़की होना देख रहे थे। शर्म आनी चाहिए, शर्म आनी चाहिए उसकी मुट्ठी में था आने वाला कल और सब देख रहे थे मटमैला आज। पर सूरज को तो धूप खिलाना था, बेटी को तो सवेरा लाना था और सुबह होकर रही, सुबह होकर रही। दोस्तों, आज की जो परिस्थिति है हमारे देश की, उसमें मुझे एक प्रसून जोशी जी की कविता याद आती है। जब बचपन तुम्हारी गोद में आने से कतराने लगे, जब बचपन तुम्हारी गोद में आने से कतराने लगे, जब माँ की कोख से झांकती जिंदगी बाहर आने से घबराने लगे, जब माँ की कोख से झांकती जिंदगी बाहर आने से घबराने लगे, समझो कुछ गलत है, समझो कुछ गलत है। जब तलवारें फूलों पर जोर आजमाने लगे, जब तलवारें फूलों पर जोर आजमाने लगे, जब मासूम आंखों में खौफ नजर आने लगे, समझो कुछ गलत है। जब तलवारें फूलों पर जोर आजमाने लगे, जब मासूम आंखों में खौफ नजर आने लगे, समझो कुछ गलत है। ओस की बूंदों को हथेलियों पे नहीं, जब ओस की बूंदों को हथेलियों पे नहीं हथियारों की नोक पर थमना हो, जब नन्हे नन्हे तलवे को आग से गुजरना हो, समझो कुछ गलत है। जब किलकारियां सहम जाए, जब तोतली बोलियां खामोश हो जाए, जब किलकारियां सहम जाए, जब तोतली बोलियां खामोश हो जाए, समझो कुछ गलत है। कुछ नहीं बहुत कुछ गलत है, कुछ नहीं बहुत कुछ गलत है, क्योंकि जोर से बारिश होनी चाहिए थी, क्योंकि जोर से बारिश होनी चाहिए थी। पूरी दुनिया में हर जगह टपकने चाहिए थे आंसू, रोना चाहिए था ऊपर वाले को आसमान से फुट फुट कर। शर्म से झुकनी चाहिए थी इंसानी सभ्यता की गर्दनें। शोक नहीं सोच का वक्त है,
मातम नहीं, सवालों का वक्त है। अगर इसके बाद भी सिर उठा कर खड़ा हो सकता है इंसान, तो समझो कुछ गलत है। सर्प क्यों इतने चकित हो, दंश का व्यस्त हूँ। पी रहा हूँ विष युगों से, सत्य हूँ अस्वस्थ हूँ। ये मेरी माटी लिए है, गंध मेरे रक्त की। जो कहानी कह रही है, मौन की अभिव्यक्ति की। मैं अभय लेकर चलूंगा, ना व्यथित ना त्रस्त हूँ। वक्ष पर हर वार से अंकुर मेरे उगते रहे, और थे ये मृत्यु भय से जो सदा झुकते रहे। भस्म की संतान हूँ मैं कभी ना ध्वस्त हूँ। है मेरा उद्गम कहाँ पर और कहाँ गंतव्य है। दिख रहा है सत्य मुझको, रूप जिसका भय है। मैं स्वयं की खोज में कितने युगों से व्यस्त हूँ। सर्प क्यों इतने चकित हो, दंश का अभ्यस्त हूँ। पी रहा हूँ विष युगों से, सत्य हूँ अस्वस्थ हूँ। है मुझे संज्ञान इसका, बुलबुला हूँ सृष्टि में। एक लघु सी बूंद हूँ मैं, एक शाश्वत वृष्टि में। है नहीं सागर को पाना, मैं नदी संस्वस्थ हूँ। सर्प क्यों इतने चकित हो, दंश का अभ्यस्त हूँ। पी रहा हूँ विष युगों से, सत्य हूँ अस्वस्थ हूँ।